इंग्लिश को समझने के लिए सबसे ज़रूरी है कि लेटर्स की साउंड्स को समझा जाए। कुछ लेटर्स ऐसे हैं जिनको अगर हम कंबाइन कर दें यानी हम जोड़ दें तो उसमें एक साउंड का उच्चारण भी होता है, जैसे यहाँ पर, जिन्हें हम डायग्राफ्स कहते हैं। इंग्लिश में बोला जाए तो डायग्राफ्स आर टू लेटर्स दैट मेक वन साउंड, यानी दो लेटर्स को जोड़कर एक आवाज़ बना दी गई है। जैसे CH को जोड़कर च, SH को जोड़कर श, WH को जोड़कर व की आवाज़ निकलती है। इस तरह से बेटर रीडिंग, राइटिंग और अंडरस्टैंडिंग के लिए हम दो लेटर्स, तीन लेटर्स को जोड़ के भी साउंड्स को क्रिएट कर सकते हैं। किस तरह से डायग्राफ्स बनते हैं यानी कि टू लेटर साउंड बनती है, यहाँ पर दिया गया है कॉन्सोनेंट डायग्राफ, यानी जो हमारे 21 कॉन्सोनेंट्स हैं उनसे बनाए हुए डायग्राफ्स, और वोवल डायग्राफ्स यानी जो वोवल से बनाए हुए डायग्राफ्स हैं। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं BCDFGJKLMNPQ RSTVWXYZ 21 कॉन्सोनेंट्स हैं। अब इन दो कॉन्सोनेंट्स को जोड़कर हम एक साउंड क्रिएट करते हैं, जैसे कि CH को जोड़कर च, SH को जोड़कर श। इस तरह से और भी कॉन्सोनेंट्स को जोड़कर ये साउंड्स क्रिएट की जाती हैं। और नेक्स्ट इज़ वोवल डायग्राफ्स, यानी कि वोवल्स के कॉम्बिनेशन से साउंड्स को क्रिएट करना। मैं आपको पूरा एग्जाम्पल्स के साथ समझाऊंगी कि ये साउंड्स कैसे काम करती हैं। नाउ लेट अस बिगिन विद कॉन्सोनेंट्स डायग्राफ्स। दो कॉन्सोनेंट्स को मिलाकर एक साउंड बना दी गई है यहाँ पर, जैसे CH च, CHAT चैट, CHART चार्ट, CHOP चॉप, CHIN चिन, CHECK चेक, CHEW च्यू। अब जब CH च की साउंड अगर लास्ट में आ रही हो तो कैसे पढ़ा जाएगा? MARCH मार्च, CATCH कैच, LUNCH लंच, PUNCH punch, TEACH teach. Now let us come to SH यानी sh sound. SHOP shop, SHIP ship, SHOW show, SHINE shine, SHOE shoe। और यही जब SH यानी श की आवाज़ आखिर में आ रही हो तो कैसे आएगी? DISH डिश, BRUSH ब्रश, RUSH rush, FISH fish, CRASH crash, TRASH trash, WASH wash। इसी तरह से WH की साउंड हो जाएगी व, WHAT what, WHICH which, WHERE where, WHY why, WHISK whisk, WHEEL wheel, WHEN when। Now let us come to the next sound, PH, which says f, PHONE phone, PHOTOGRAPH photograph, TELEPHONE telephone, PHYSICAL physical। एक और कंसोनेंट डायग्राफ है TH, जो कि हम लेटर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको रीडिंग करने में दिक्कत आ रही है तो इन कॉन्सोनेंट डायग्राफ्स को ढूंढिए अपने पैराग्राफ में और उनको मार्क कीजिए और उनकी प्रैक्टिस कीजिए। अब हम आ जाते हैं वोवल डायग्राफ्स पे, यानी दो वोवल्स को यूज़ करके एक साउंड क्रिएट की गई है, और इसकी प्रैक्टिस करने से हमें समझ में आ जाएगा, हमारी बेटर रीडिंग और अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। जैसे AI, AY, EA, IE। और आप देख पा रहे हैं ना, इतने सारे शब्द बन जाते हैं इन साउंड से। जैसे AI वाले शब्द है RAIN, BRAIN, GRAIN grain, SAID said, faith, PAID paid, PAINT paint। Now let us look at the AYA sound, PAY pay,
P-R-A-Y, pray, A-W-A-Y, away, W-A-Y, away, M-A-Y, may, T-R-A, tray, P-R-A-Y-E-R, prayer. जैसे कि मैंने बोला pray, tray, ये प्र, फ्र, ये सब क्या है, ये सब ब्लेंड्स हैं जिनको मैं कवर करूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ उसे भी वॉच कीजिएगा। अगर आप इंग्लिश को बहुत अच्छी तरह से पढ़ना चाहते हैं तो इन डिप्थोंग्स, ट्रिप्थोंग्स और इन वोवल्स और कॉन्सोनेंट्स और ब्लेंड्स के प्रैक्टिस को ज़रूर कीजिए और इनको समझिए अच्छी तरह से, तभी आपके रीडिंग और राइटिंग बहुत अच्छी और आसान हो जाएगी आपके लिए। लेट अस कंटिन्यू EAE, लाइक इन केस ऑफ क्लीन, FEAR, fear, dear, near, DEAL, deal, DEAN, dean, MEAN, mean. नेक्स्ट वॉवल डिप्थोंग्स है IEE, THIEF, thief, BRIEF, brief, CHIEF, chief, MISCHIEVEOUS, mischievous. Other vowel digraphs are OAO, OIOI, OUO, OYOI, OWO, OWO. Like in case of OA, BOAT, boat, OI, COIN, coin, OUO, SHOUT, shout, OYOI, TOY, toy, OWO, LOW, low, OWO, COW, cow. Try and practice other vowel digraphs also. If you face any difficulty, please comment below. Enhance your knowledge, subscribe this channel. Now comes the introduction of voiced and unvoiced TH digraph. Voiced TH digraph बोलने के लिए हमारी वोकल कॉर्ड्स का इस्तेमाल होता है, यानी जैसे अगर हम अपने गले पर हाथ रखें तो हमें अपनी वोकल कॉर्ड्स की वाइब्रेशन महसूस होती है। आप वोकल कॉर्ड की पोजीशन को देख सकते हैं यहाँ पर पिक्चर में, बिल्कुल हमारे जीभ के पीछे होती है ये वोकल कॉर्ड्स। वोकल कॉर्ड से बोले जाने वाली आवाज़ों को अब हम समझ लेते हैं कैसे बोला जाता है। जैसे THE, the, THERE, their, THOSE, those, THEM, them. इन शब्दों को बोलते वक्त आपके गले पर रखे हुए हाथों को झंझनाहट हुई होगी, यानी वाइब्रेशन फील हुआ होगा। इन शब्दों को रोज़ बोलने की प्रैक्टिस कीजिए और ये बहुत ही जल्द आसान लगने लगेगा। और अब कर लेते हैं वॉइसलेस TH डायग्राफ की बात। उसको बोलने के लिए आपको अपनी जीभ को दोनों होठों के बीच में ले आना है और जो आपका ऊपर वाला दांत है उसके बिल्कुल नीचे, और ये आपकी जीभ बाहर नहीं जानी चाहिए, बस ऐसे प्लेस होनी चाहिए जैसे ये सेंटर में रखी हो। इसे वॉइसलेस TH इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें कोई उच्चारण नहीं हो रहा, इसमें जस्ट हवा जो है वो आपके टंग के ऊपर से निकल के बाहर जा रही है और हल्का सा साउंड क्रिएट कर रही है। ये आवाज़ जो आ रही है ये हल्के से ज़ोर से अब बाहर निकल जाएगी तो वॉइसलेस साउंड को क्रिएट करते हुए। THANK, thank, THINK, think, THIN, thin, thank, think। ये बोलते हुए आपकी जीभ बाहर नहीं आनी चाहिए, आपकी टंग बाहर नहीं आनी चाहिए। I thank you for the invitation. I think you have done a good job. You are so thin. Let's repeat once again. THE, the, THERE, their, THOSE, those, THEM, them, THANK, thank, THINK, think, THIN, thin. As the voiced TH sound is very common, let us practice this. In the beginning, THE, the, they, that, then,
them, this, their, thus, these. And when th sound comes in middle, mother, father, brother, feather, together, although, leather, another. और जब आखिर में बोला जाता है th तो कैसे साउंड करता है? बेथ, विथ, क्लोथ, लोथ। ये सब आपकी बेसिक्स हैं इंग्लिश राइटिंग रीडिंग को समझने के लिए। ये बहुत हेल्पफुल होते हैं, इनका जानना आपको बहुत ज़रूरी है, इसलिए बहुत ज़रूरी है इनको जानने के बाद आप इन्हें प्रैक्टिस कीजिए और इनको वर्ड्स में से निकाल कर ढूंढिए और इनकी साउंड्स को प्रैक्टिस कीजिए। ये आपके रीडिंग, स्पीकिंग, राइटिंग सब में मदद करने वाले हैं। My next video will be on split digraph and blends.